अगले कॉलर हैं भरतपुर से गोवर्धन जी, स्वागत है आपका। नमस्कार मैम। नमस्कार। मैम हमारी मिसेज है, उनके क्या है, कब खांसी है, कब खांसी है काफी दिनों से। दिनों से है, महीनों से है? सालों से मैम। सालों से? मेरी शादी को 12 साल हो गए मैम। हाँ। 12 साल से तो मैं देख रहा हूँ उनका बलगम बंद नहीं होता है। उम्र क्या है उनकी? उम्र 32 साल है जी उनकी। ठीक है। देखिए बेटा जी, ये जो कफ, खांसी, बलगम, छींके हैं, ये उन लोगों को होती हैं जिनमें इम्यूनिटी की कमी होती है। आप कुछ भी इलाज करा लें, ये ठीक नहीं हो सकता अगर इम्यूनिटी ज़रूरत के मुताबिक नहीं होगी। तो इसीलिए मैं बताता हूँ कि एक ऐसी भी माजून आती है जिसको 4, 5, 6 महीने यूज़ करना चाहिए। अगर देखिए कहाँ तो 12, 13 साल से तो आप देख रहे हैं और पता नहीं कब से है, लेकिन 2, 4 महीने यूनानी इलाज करें। माजून आर केयर, आर फॉर राजस्थान, ये एक पेस्ट है। सुबह खाली पेट 1 चम्मच, रात को सोते समय 1 चम्मच गर्म पानी से। खट्टी चीज़ें कुछ दिन के लिए छोड़ दें, और जल्दी भी फ़ायदा हो जाए अगर 1, 2 महीने में, तो भी 4, 5 महीने ज़रूर खिलाना, ताकि इस रोग से मुक्ति मिल सके।